हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे साथ हैं डॉक्टर सुरभि, जो पीएचडी साइंटिस्ट हैं। तो किसी पेशेंट के बारे में डिस्कस करने मेरे पास आए थे, कोई कैंसर पेशेंट थे। तो मेरी उनसे आपस में बातचीत होने लगी किसी टॉपिक पे। तो उन्होंने बताया कि साइंटिस्ट हैं, पीएचडी की हुई है इन्होंने। तो शी हैज़ डन अ लॉट ऑफ रिसर्च ऑन हियरिंग लॉस, डीजनरेटिव हियरिंग लॉस, जो एज रिलेटेड हियरिंग लॉस, एज से, बुढ़ापे से कानों में सुनना बंद हो जाता है या कम हो जाता है। तो बड़ी इंटरेस्टिंग बातें बताइए। तो बताइए डॉक्टर सुरभि कि कैसे, क्या होता क्या है एक्चुअली? सर जैसे एज रिलेटेड हियरिंग लॉस में क्या होता है, मुझे सही सुनता है या मेरी जो एज के लोग हैं उनको सही सुनता है, पर जैसे जैसे हम ग्रो करते हैं 40 ईयर 60 ईयर हमें सुनना कम हो जाता है और या फिर हमें ऊंचा सुनाई देता है। जैसे हमारे पेरेंट्स भी बोलते हैं कि थोड़ा ऊंचा बोल, क्योंकि जो हमारे हाई फ्रीक्वेंसी साउंड है वो नहीं सुनते हैं। ठीक बात है। तो ऐसा क्यों होता क्यों है? सो ऐसा इसलिए होता है कि जो हमारे कान में प्रोटीन्स हैं विद टाइम वो डाई आउट हो जाते हैं, खत्म हो जाता है। हाँ जी। तो प्रोटीन्स को अगर मैं आपको समझाऊं एक लेमन कॉमन मैन के पर्सपेक्टिव से, ऐसा होता है जैसे एक रबड़ होती है। जैसे रबड़ को हम जितना ज्यादा खींचते हैं उतनी उसकी इलास्टिसिटी लूज हो जाती है और कुछ टाइम के बाद वो रबड़ अपनी लचक खो देता है। ऐसे अगर हम प्रोटीन्स लें, प्रोटीन्स एक फोल्डेड फॉर्म में होते हैं और जब साउंड आती है तो अनफोल्ड हो जाते हैं, मतलब खुल जाते हैं वो। ठीक है, तो जितनी ज्यादा साउंड आएगी उतना ज्यादा उन पे स्ट्रेस पड़ेगा और वो अपनी इलास्टिसिटी लूज कर देते हैं। तो ऐसे ही विद टाइम, लेट से अब जब से पैदा हुए 40 साल तक, 50 साल तक कितना आप साउंड सुनते हो, गाने सुनते हो, लोगों से बात करते हो, या एनवायरनमेंट में कितनी सारी साउंड्स होती हैं। तो इतना सब स्ट्रेस हमारे प्रोटीन झेलते हैं और एक टाइम के बाद वो अपनी इलास्टिसिटी लूज कर देते हैं और जैसे वो इलास्टिसिटी लूज करते हैं उनका फंक्शन धीरे धीरे कम हो जाता है। मतलब कि वो प्रोटीन जो हमारे कान के इनर ईयर में है, तो वो इलास्टिक की तरह है। हाँ जी। तो वो क्या नए नहीं बनते हमारी बॉडी? नहीं सर, जो कान के प्रोटीन्स हैं वो बचपन से ही होते हैं। जैसे बाकी बॉडी के प्रोटीन्स हम बोलते हैं कि बने, खत्म हो गए और फिर वो एक्सक्रीट हो जाते हैं, नए बन जाते हैं। हाँ जी। पर कान के प्रोटीन ऐसे नहीं है, जो हम जिसके साथ हम पैदा हुए हमें वही रखने पड़ेंगे। जितना कोटा भगवान ने दे दिया, हाँ जी, तो वो प्रोटीन्स का कान के अंदर जो प्रोटीन है वो उतना ही रहेगा, उतना ही रहेगा। तो अगर आप ज्यादा आजकल बच्चे जो है, आजकल बच्चे हैं वो कान में लगा के रखते हैं, टूटियां लगा के रखते हैं, ईयरफोन्स, हेडफोन्स, और उससे क्या होता है कि उसके ऊपर ऐसे आवाज पड़ती है, कंटिन्यूअस स्ट्रेस पड़ता रहता है, कंटिन्यूअस स्ट्रेस है। तो वो जो जैसे आवाज पड़ेगी वो ऐसे खुल जाएंगे, फिर इस तरह से वो डीजनरेट हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। तो ये तो बड़ी आपने, इसलिए जो पहले के लोग हैं जैसे हमारे पेरेंट्स, वो ईयरफोन नहीं यूज करते थे, है ना, तो उनके कान के प्रोटीन कितने सही थे। मतलब मेरे पापा अभी भी सही सुनते हैं, 60 इयर्स एज के हैं। मेरे दादा भी 80 इयर्स के हैं, उनको भी सही सुनता है। पर मेरा जो भतीजा है वो 7 साल 8 साल का ही है, उसको कई बार हमें लगता है कि उसको सही नहीं सुनता। नहीं, वो आजकल के जो टीनेजर्स है या यंग एडल्ट्स है, बहुत लाउड म्यूजिक, हाँ जी, और कंसर्ट्स में जाना, म्यूजिक क्लब्स में जाना, और कंटिन्यूअस ईयरफोन यूज करना, क्या कहते हैं उसको, वाइब्रेशन वाली पिपड़ियां सी लगा के रहना, है ना, मैं तो पिपड़ियां बोलता हूँ उनको। हाँ जी। तो वो पिपड़ियां सी बजाते रहते हैं कान में, तो आपके कानों को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और इसका पूरे वर्ल्ड में इसका कोई इलाज नहीं है सर। जैसे कोविड पेंडेमिक आया था ना, अब देखना 2050 तक हमारा हियरिंग लॉस पेंडेमिक भी आएगा, पेंडेमिक बन जाएगा। हाँ जी, क्योंकि कोई सोल्यूशन ही नहीं है हमारे पास। तो आजकल के जो बच्चे हैं जब बूढ़े होंगे, हाँ जी, तो वो इतनी ज्यादा, अब वो पहले वो पीपीओ पे डिपेंड है, फिर वो हियरिंग एड पे डिपेंड होंगे, मतलब उनके काम में कुछ ना कुछ। तो आपने इस चीज पे कितने साल लगाए हैं? सर मैंने 6 साल लगाए हैं, 6 साल से इसी पे रिसर्च कर रहे हैं, पीएचडी करी है। तो उसका कोई सोल्यूशन ही निकाला आपने? सर सोल्यूशन मतलब एक लैब में रिसर्च होना और एक ह्यूमंस के पास उसका सोल्यूशन आना, मतलब बहुत ही लंबा प्रोसीजर है। तो आपने लैब में ये देखा कि एक ये इसका रीजन है, ये कारण है, तो इसलिए इसको मिसयूज नहीं करना चाहिए। जी, और इसको ध्यान में रखते हुए जो बाकी लैब्स हैं, वर्ल्ड की अच्छी लैब्स हैं, वो इसको ध्यान में रखते हुए एक नया प्रोटोकॉल या नया मेडिसिन डिवाइस कर सकते हैं, जिससे हमारी कान की जो प्रोटीन्स की इलास्टिसिटी है वो बनी रहे। तो आप कौन सा इंस्टीट्यूट है आपका, कहाँ पे आप सर मैंने पीएचडी की है यहाँ सेक्टर 81 में है, आइसर मोहाली, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एजुकेशन एंड रिसर्च। अच्छा, हाँ जी। तो अभी कहाँ वर्क कर रहे हो आप? तो सर मैंने पीएचडी करने के बाद 2 साल मैंने यूएस में लगाए हैं, वहाँ पे मैंने पोस्ट डॉक्टरल रिसर्च की है एमरी यूनिवर्सिटी अटलांटा से। अच्छा। उसके बाद मैं इंडिया वापस आ गई और अभी मैं CSIR इमटेक में डीबीटी आ रही हूँ। इमटेक कहाँ? सेक्टर 39 चंडीगढ़ 39 में। इमटेक का क्या फुल फॉर्म है?
इंस्टीट्यूट ऑफ माइक्रोबियल टेक्नोलॉजी। Okay. इट्स अ CSIR गवर्नमेंट लैब। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हाँ इंस्टीट्यूट जी। है, काफी बड़ा और फेमस, मैंने सुना हुआ है। हाँ, बहुत पुराना है मतलब। तो ये डॉक्टर सुरभि ने हमें काफी जानकारी दी कि कानों के अंदर जो एक प्रोटीन्स होते हैं, क्या नाम है उनका प्रोटीन्स का? सर उनके 2 प्रोटीन्स होते हैं जो हमारे कान की साउंड को ऑपरेट करते हैं, कैड्रिन एंड प्रोटोकैड्रिन। कैड्रीन एंड प्रोटोकैड्रीन। हाँ जी। तो ये जो प्रोटीन है, अब हम इसको अगर हम आयुर्वेदिक पर्सपेक्टिव से, मैं इनकी बातें सुन रहा था जब ये बात कर रहे थे, तो मैं उसको आयुर्वेद में सोच रहा था कि क्या हो सकता है इसका, आयुर्वेद में क्या इलाज। इनके हिसाब से तो ये खत्म हो गया, इलास्टिसिटी खत्म, तो सब कुछ खत्म और कान को ठीक करना मुश्किल है। तो आयुर्वेद के हिसाब से जब हम बात करते हैं तो सभी बीमारियों का जो कारण है, इंद्रियों का हीन योग, अति योग और मिथ्या योग। जो हमारी इंद्रियां है ना, 5 इंद्रियां, हाँ जी। तो सभी बीमारियों का जो कारण है 5 इंद्रियों का बहुत ज्यादा एक्सेसिव प्रयोग करना या मिसयूज करना। जैसे हम जो जैसे पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, आकाश, 5 तत्वों से हमारा शरीर बना हुआ है ना। वायु और आकाश मतलब वायु तत्व, अग्नि तत्व मतलब पित्त हो गया, और कफ हो गया पृथ्वी और जल। तो जहाँ पे वायु तत्व बढ़ जाएगा, जैसे हम इसमें ज्यादा आवाज करते रहते हैं, कानों में म्यूजिक सुनाई जाते हैं, तो वायु तत्व बढ़ जाता है। वायु क्या करता है? ड्राइनेस करता है, पूरे शरीर में ड्राइनेस करता है। कानों के अंदर वो जो प्रोटीन है, हाँ जी। उसको ड्राई कर देता है, क्योंकि प्रोटीन्स को लिए हमें एक लिक्विड मीडिया चाहिए होता है उनके फंक्शंस के लिए। अगर लिक्विड मीडिया चाहिए ना हाँ उनके जी, काम करने के अदरवाइज लिए। वो ड्राई होंगे तो प्रोटीन खराब हो गया आपका। तो बिल्कुल आयुर्वेद भी यही कह रहा है, आज आपने बता ही दिया। तो ये बिल्कुल जो ड्राइनेस होते हैं हमारे शरीर में, तो वो वायु तत्व की अधिकता से होती है। और वायु तत्व क्यों बढ़ता है? जब इंद्रियों का हम ज्यादा यूज करते हैं, मिसयूज करते हैं और मिथ्या यूज करते हैं। तो कानों में जो गाने सुनते हैं एक्सेसिव यूज करने से क्या होता है? वो ड्राई अप हो जाता है, और वो प्रोटीन जो है उसमें जल तत्व की कमी हो जाती है, पृथ्वी और जल तत्व। तो हम आयुर्वेद में क्या करते हैं, कर्णपूर्ण एक प्रोसीजर है, कानों के अंदर तेल डालना। तो पहले पुराने बुजुर्ग डालते थे, हाँ जी। आजकल के बच्चों को पता नहीं है। और तो आपके घर में है ऐसे जो आपने देखा होगा? हाँ जी सर, मेरे मम्मा जैसे कभी बोलते हैं कि मेरे कान में खारिश हो रही है, कुछ हो रहा है, तो हम सरसों का तेल थोड़ा सा चम्मच में गर्म करके अच्छा फिर कान में डाल देते हैं और फिर वो सही हो जाते हैं। तो ये हमारे आयुर्वेद के सिद्धांत हैं। ये जो पंच भौतिक सिद्धांत है ना, पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, आकाश, हर तत्व के, कहते हैं ना 5 तत्वों से हमारा शरीर बना है, तो हर तत्व के अपने अपने गुण हैं, अपने अपने कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, प्रॉपर्टीज हैं। तो जैसे पृथ्वी तत्व है वो भारी है, जल तत्व जो है वो जलत्व है और द्रव्यत्व है, उसके अंदर लिक्विडिटी है, फ्लूइडिटी है, और वो मॉइस्ट करता है। तो अगर इसमें मॉइस्चर की कमी हो जाए या लिक्विड और फ्लूइडिटी की कमी हो जाए तो ड्राइनेस बढ़ जाती है। तो इसलिए तेल डालते हैं, क्योंकि तेल में भी पृथ्वी और जल तत्व है। तो इसी तरह से तेल नाक में भी डालना चाहिए। तेल जो है अक्षि तर्पण, आंखों की ड्राइनेस के लिए अक्षि तर्पण करते हैं। आंखों का भी बहुत ज्यादा आजकल बच्चे मिसयूज कर रहे हैं, बहुत ज्यादा ड्राइनेस हो रही है, ड्राइनेस आईज में हो रही है। तो ड्राइनेस का इलाज क्या है? तेल। तो अक्षि तर्पण एक प्रोसीजर है आयुर्वेद में, वो बहुत जरूरी है। कर्णपूर्ण, कानों को पूरे तेल से भर देना, वो बहुत जरूरी है। नाभि पे तेल लगाना, वो बहुत जरूरी है। आयुर्वेद में एक बस्तीकर्म है, बस्तीकर्म मतलब कि हम एनल कनाल में भी तेल से बस्ती करते हैं, क्लीनिंग करते हैं, कॉलन डिटॉक्सिफिकेशन विद ऑयल एंड डिकॉक्शंस ऑफ आयुर्वेदा, वो पंचकर्मा के प्रोसीजर्स है। तो अभ्यंग करते हैं, पूरी फुल बॉडी मसाज करते हैं, शिरोधारा करते हैं, है ना। और उसके अलावा कवल धारण करते हैं, जो ऑयल पुलिंग करते हैं एंटी एजिंग के लिए। तो हम लोग आयुर्वेद में तो यही कहते हैं ना कि पृथ्वी और जल तत्व की कमी की वजह से हमारा बुढ़ापा जल्दी आ जाता है। जैसे बोलते हैं गोडों में खुश्की होगी। हाँ, तो वो गोडों में कहते हैं ना कि घुटने में ड्राइनेस हो गई। तो जो हमारे जो नीज है उनके अंदर भी कफ होता है, हमारे जो जितने भी ऑर्गन्स हैं उनके सराउंडिंग मेम्ब्रेन होती है, जैसे इसमें सेनोवियल फ्लूइड है, सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड है, तो है ना, पेरिकार्डियम फ्लूइड है, जो इसके जो प्लूरल फ्लूइड है। तो सारे ऑर्गन्स के आसपास एक एक तरल पदार्थ है उनकी प्रोटेक्शन के लिए। तो वो तरल पदार्थ किससे बना है? पृथ्वी और जल तत्व से। तो जैसे ही पृथ्वी और जल तत्व कम होता जाएगा, हम बूढ़े होते जाएंगे। तो उसकी फ्लूइडिटी और उसकी प्रोटेक्शन को मेंटेन रखने के लिए आयुर्वेद में पंचकर्मा प्रोसीजर बताया गया है। ये 5 तत्वों का बैलेंस रखने के लिए वायु तत्व जो है ना, 80% बीमारियों का कारण वायु तत्व है। दुनिया में भी देख लो, जो माइंड में जो इमेजिनेशन घूमती रहती है, हर समय लोग परेशान है, इधर भाग रहे हैं उधर भाग रहे हैं, जो मूवमेंट है, थॉट्स की मूवमेंट, मन जो है टिकता नहीं है, तो वो वायु तत्व की वजह से। वायु का क्या गुण है? चलत्व। चलत्व मतलब मोबिलिटी।
किसी को नींद नहीं आ रही, क्यों? विचार चल रहे हैं। कोई मेडिटेशन नहीं कर पा रहा, क्यों? क्योंकि विचार चल रहे हैं। स्लो डाउन नहीं हो पा रहे, वी आर रनिंग बिकॉज कि हमारा जो वायु जो है वो बहुत बड़ा हुआ है, एक्सेस में हो गया, एक्सेस में वायु बढ़ जाती है। तो हमारे को थोड़ा सा इन तत्वों के पॉइंट ऑफ व्यू से अंडरस्टैंड करना है इस यूनिवर्स को, क्योंकि यूनिवर्स भी 5 तत्वों से बना है, हमारा शरीर भी 5 तत्वों से बना है। तो आपकी प्रकृति, हर पर्सन की प्रकृति भी अलग अलग होती है। हाँ जी, हाँ जी। किसी में वायु ज्यादा है, किसी में पित्त ज्यादा है, किसी में कफ ज्यादा है ना। तो उस हिसाब से हमारा जो आहार है, हमारा फूड है, वो भी 5 तत्वों से बना है। तो उसी तरह से हम अगर मान लो काली मिर्चें, हरी मिर्चें, लाल मिर्चें खाते रहेंगे तो पित्त बढ़ता रहेगा। हाँ जी, हाँ जी। अगर हम मिठाइयाँ खाते रहेंगे तो कफ बढ़ता रहेगा। तो उसको बैलेंस करना ही जरूरी है। तो ये 5 तत्वों का अगर इम्बैलेंस हो गया तो बीमारियां होगी, डायबिटीज होगी, ब्लड प्रेशर हो गया, और ये सब एसिडिटी होगी, अल्सर हो गए, कोलाइटिस हो गया, ज्यादा पित्त बढ़ने से, है ना, ज्यादा वायु बढ़ने से जल्दी डिजेनेरेशन होगी। तो ये जो हमारे डॉक्टर्स हैं, जो साइंटिस्ट हैं या डॉक्टर्स हैं, वो केवल लैब में जो काम करते हैं, प्रैक्टिकली भी उनको इसका सोल्यूशन आयुर्वेद में मिलेगा डेफिनेटली। आयुर्वेद एक बहुत पुरानी एंशिएंट मेडिकल साइंस है, जो कि एक ऐसी लैंग्वेज में लिखी गई है जिसको कोई पढ़ना नहीं चाहता। वो लैंग्वेज ऐसी स्पेशल लैंग्वेज है, हमारी भारत की जो संस्कृत भाषा है ना। तो हम अपने आप को खुशकिस्मत समझते हैं कि हमने उस एक बहुत कोडेड लैंग्वेज को डिकोड करके उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके, मॉडर्न हिंदी में ट्रांसलेट करके लोगों को पढ़ा रहे हैं। बाहर आउट ऑफ इंडिया भी हम उसका बेनिफिट ले पा रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो उस लैंग्वेज को जो पढ़ेगा उसको समझ में आएगा। जो सिर्फ मॉडर्न पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर मॉडर्न डॉक्टर्स जो हैं, एलोपैथी के जो डॉक्टर्स हैं, अगर वो उस पॉइंट ऑफ व्यू को जान के अच्छे तरह से और वो आयुर्वेद को भी पढ़े, देन दे विल सी कि ये तो बहुत बड़ा समुद्र है, इसमें तो खजाना है, हर बीमारी का इलाज है, इसमें हर बीमारी का इलाज है। क्योंकि उस पॉइंट ऑफ व्यू से वो सोच ही नहीं पा रहे। जैसे मान लो एक साइकिल है, जैसे मैं एग्जांपल दे रहा था आज आपको, साइकिल है, अब वो उसमें बाहर पड़ी है, उसमें जंग लग गया उसकी चेन में, उसमें हवा भी चली और उसमें धूप भी पड़ी, उसमें वायु भी पड़ी, वायु की वजह से उसमें ड्राइनेस आ गई उसकी चेन में, और धूप की वजह से उसमें इतना जंग लग गया और ड्राइनेस बढ़ गई, है ना। तो उसमें कौन से तत्व की कमी होगी? पृथ्वी और जल तत्व, है ना। तो तेल में क्या है? पृथ्वी और जल तत्व है। तो हम उसको तेल लगाते हैं तो वो चल पड़ता है। तो अब ये सिंपल सा फार्मूला सारे दुनिया पे काम करता है। पूरे विश्व में हम ढूंढ रहे हैं कि कहीं और एलियन साइंस, है ना, जैसे आप बता रहे थे मार्स पे जा रहे हैं लोग, मार्स पे जा रहे हैं, कोई और प्लेनेट्स पे ढूंढना चाहते हैं लाइफ को, या किसी और देश में जाके, किसी और में। तो हम इस पृथ्वी को बहुत खूबसूरत बना सकते हैं, इतना हम खर्चा कर करके बाकी प्लेनेट्स पे एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो जहाँ पे भी 5 तत्व होंगे वहां पे लाइफ होगी, तो ये तो सत्य है। तो इसलिए इतना ज्यादा अगर हम अपनी पृथ्वी को सुंदर बनाने में लगे तो ये बहुत खूबसूरत हो सकती है। और जो मिस हैपनिंग हो रही है दुनिया में, जो इम्बैलेंस हो रहा है, वो भी 5 तत्वों की वजह से, और खास करके वायु की वजह से। आयुर्वेद में लिखा है पित्त पंगु, कफ पंगु, पंगो मल धातुवा, वायु ना यत्र नियंते तत्र गच्छन्ति मेघवत। तो जैसे मेघ जो है, जो बादल है, उसको वायु इधर उधर ले जाती है ना, वो तो मेघ तो वहीं खड़ा है। इसी तरह से हमारे शरीर में पित्त और कफ जो है, पृथ्वी, जल और अग्नि, ये खड़े हैं। अगर वायु उनको ले जाता है तो सारे तत्व इधर उधर पूरे शरीर में घूमते हैं, और जहाँ पे भी वीकनेस देखते हैं वहां पे बीमारी पैदा हो जाती है। तो अपने चैनल्स ओपन लीजिए, ओपन रखिए, इन तत्वों का बैलेंस रखिए, एक्सरसाइज रेगुलर कीजिए, पानी रेगुलर पीजिए, अपनी डाइट जो अच्छी खाइए, अपना खुराक अच्छी खाइए, और अपनी इंद्रियों का सदुपयोग कीजिए, मिथ्या उपयोग मत कीजिए। सो इससे ही बीमारियां ठीक रहेंगी और नए नए रोगों का जो इलाज है वो किया भी जा सकेगा और रोका भी जा सकेगा। रोग आएंगे ही नहीं, रोग आएंगे नहीं। इसको बोलते हैं रियल प्रिवेंटिव मेडिसिन। प्रिवेंटिव मेडिसिन ये नहीं है कि हम उसको ढूंढते रहे हर रोज हर महीने बाद टेस्ट कराते रहे, हर 2 महीने बाद टेस्ट कराते रहे, तो देख लेंगे अब तो मैं बीमार हो गया तो अब इसका इलाज कराओ। दैट इज नॉट प्रिवेंशन। प्रिवेंशन वो है कि आपको पहले पता हो कि अगर मुझे इस तरह का लाइफस्टाइल जीना है तो मैं बीमार होऊंगा ही नहीं। I cannot afford to become ill. Yes, so you can make changes in your lifestyle, so that you don't fall sick. So अब उम्मीद करता हूँ कि
जो हमारे दर्शक हैं वो इन चीज़ों को समझेंगे और अपने लाइफस्टाइल में ऐसे चेंजेस लाएंगे, बच्चों को भी समझाएंगे कि अपनी आयुर्वेद की साइंस को समझो, हमारी संस्कृति को समझो। बहुत गहरी साइंस है आयुर्वेद और इसको फॉलो करो अपनी लाइफ में। थैंक यू डॉक्टर सुरभि। थैंक यू सर। थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग योर टाइम। www.planetayurveda.com पर जाएं और वहाँ पे हमारे जो कंसल्टेंट्स हैं पूरे वर्ल्ड से हमारे पास पेशेंट्स जो है कंसल्ट करते हैं आयुर्वेद के रिलेटेड। हमारे MD आयुर्वेदा डॉक्टर्स हैं जो कि व्हाट्सएप वीडियो कंसल्टेशन के थ्रू आपको कंसल्टेशन देते हैं और आप ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और अपने जो फ्रेंड्स हैं, जो फैमिली के लोग हैं, उनको आप बता सकते हैं। लिवर, किडनी, लंग्स, स्किन, दिल, पेट, घुटने, सिर, पैर या बॉडी के किसी भी पार्ट से जुड़ी हो कोई भी समस्या अभी कॉल या व्हाट्सएप करें और घर बैठे समाधान पाएं 6209123456 पर। हाँ जी, अब सब बीमारियों का इलाज है बहुत आसान। आपकी सेहत से जुड़ी हर समस्या का समाधान मिल रहा है घर बैठे। अब आप दुनिया के किसी भी कोने से टॉप प्लैनेट आयुर्वेदा एक्सपर्ट से ऑनलाइन बात करें, परामर्श लें और दवा की भी करवाएं होम डिलीवरी। हेल्थ प्रॉब्लम्स कोई भी हो, सोल्यूशन सिर्फ एक, www.planetayurveda.com। पूरे प्लैनेट की सेहत का नंबर 1 साथी।